ये विंडो एसी LG का 1.5 टन एसी है, जो फैन मोटर का आवाज़ आ रहा है आप सुन सकते हैं। इसमें आवाज़, इसका मोटर का आवाज़ है ये, काफ़ी तेज़ आवाज़ ये कर रहा है मोटर का साउंड, जिसकी वजह से कस्टमर को अच्छा नहीं लग रहा है। सबसे पहले ओपन कर लेंगे एसी को। इसका मोटर लेके आए हुए लगाने के लिए। सबसे पहले ओपन कर लेंगे आगे का कूलिंग कॉइल। इसका ब्लोअर मोटर में के जो लॉक है उसे हटा लेंगे। कॉइल का पहले सबसे पहले कॉइल को बढ़िया तरीके से निकाल लेंगे इसमें से, ताकि गैस उसका दिक्कत ना हो, पाइप पंच ना हो कहीं। इसमें दोनों साइड पेच होता है, दोनों साइड पेच खोल के उसके बाद कूलिंग कॉइल को हटा लेंगे बाहर की तरफ, ताकि इसमें ब्लोअर का जो है लॉक निकाल सके। उसके बाद ये कंडेंसर का दोनों साइड के पेच खोल लेंगे। पीसीबी का भी कवर, पीसीबी हटा लेंगे, ताकि फैन मोटर जो है वो दिख सके और फैन मोटर का हम पेच खोल सकें। ये पीसीबी का पेच है जो इसे खोल के बाहर हटा लेंगे। और ये अंदर की तरफ जो देख रहे हैं ये यही है फैन मोटर, जिसका साउंड कर रहा है। इसी की वजह से बहुत शोर हो रहा है रूम के अंदर, इसी को चेंज करने हम आए हुए हैं। कंडेंसर को पहले खोल के बाहर निकाल लेंगे कंडेंसर को। कंडेंसर को पेच पूरे खोल लिया, बाहर की तरफ निकालेंगे। बाहर की तरफ निकालने के बाद इसे जो फैन का है, फैन का लॉक निकालेंगे। सबसे पहले फैन लॉक को निकाल देंगे, इसे फैन को बाहर निकालेंगे। फैन को बाहर निकाल लिए। अब इसका मोटर का जो है वो 4 पेच होता है, वो स्क्रू पेच होता है, उसे खोल लेंगे पहले स्क्रू ड्राइवर से। ये न्यू वाला मोटर है जो देख सकते हैं, ये यही हम लगाने के लिए हम आए हुए हैं। ये बाहर निकाल लेंगे, पुराने वाला मोटर है ये। नए मोटर को लगाएंगे उसमें, नए वाले मोटर को फिट करेंगे अच्छे से बैठा के, ताकि ग्रिप में बैठ जाइए। और चारों पेच कस देंगे इसमें, चारों पेच कस कर फैन मोटर लगा लेंगे। ब्लोअर मोटर लगा के काफ़ी देर मेहनत करने के बाद ये एसी को फिट किए हैं, और इसका साउंड सुना रहे हैं आपको, आप भी सुन सकते हैं। 1 घंटे लग गया इसे चेंज करने में। बाकी कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।